पिस्सा, शाद, आनंद ये हिंदुस्तानी में, हिंदी और उर्दू में एक ट्रांस क्रियेशन है जो के आसकर वाइल्ड की एक तस्नीफ, दे हापी प्रिंस की उपर मबनी है और आपकी इजादत से मैं दो बोल अंग्रेजी में बोल लूँ क्योंके मैं ये बादशाएद अंग्रेजी में ही बहतर कह सकता हूँ So, Oscar Wilde was, probably still is to an extent, one of the most important icons in my life partly because of his writings, partly because he was gay, but mostly because of just one writing of his which is The Happy Prince, I read it when I was in, I think, class 9 We had this wonderful English course, two books which had really, I think the most wonderful English stories that were ever told, The Happy Prince was one of them I cried then and I cry now, every time I read the story Yeah, I'm dumb, but this story is just so powerful for me, just so important for me तो मैंने जब ये ट्रांस्क्रियेशन जब ये एक कहानी लिखी उर्दू में तो उस वक्त तक मैंने कुछ बहुत जाद अशायरी नहीं की थी मगर ये आज भी मेरे दिल के एक बहुत नजदीक रहने वाली नजब है मैं आज आपके साथ, ये पहले छप चुकी है शमिराह में छप चुकी है मैं उसी में से आपको पढ़के सुनाता हूँ पसा, शाद, आनन्द पसा, शाद, आनन्द एक दिन बूढी मेरी नानी मुझसे बोली सुन ये कहानी कहने लगी वो बेटा सुन ना देख पर आए गुन अव गुन चहरा रंग और धर्म जुदा पर हम सब का एक खुदा लोग बहुत कहानी एक लोग बहुत कहानी एक जीवन में दुखदर्द अनेक गम तो हर दम होते हैं गम तो हर दम होते हैं कुछ ज़्यादा कुछ कम होते हैं पर दूजों के जब दुख बाटो खुद अपने गम कम होते हैं पर दूजों के जब दुख बाटो खुद अपने गमकम होते हैं नाम लिया फिर आसकर का जिसने लिखा ये किस्सा था ये किस्सा शाद आनंद का है ये किस्सा शाद आनंद का है शहजादे और परिंद का है शाद और आनंद का मतलब उर्दू में शाद मानी या जो आनंदित हो उसको शाद कहा जाएगा शाद मानी का मतलब हिंदी में आनंद है तो इन में से एक कैरेक्टर का नाम शाद है और दूसरे का नाम आनंद है ये किस्सा शाद अनंद का है शहजादे और परिंद का है कई बरस गए एक बस्ती थी और बाहर थी दीवार बड़ी दीवार में एक दर्वाजा था और पास में उचा खंबा था खंबे पे खड़ा शहजादा था खंबे पे खड़ा शहजादा था शहजादे का था नाम बड़ा सब शहर में उसको जानते थे सब उसके गुणों को मानते थे सब शहर में उसको जानते थे सब उसके गुणों को मानते थे सदा ही वो खुश रहता था सदा ही वो खुश रहता था सब उसको शादमा कहते थे हाथ में थी तलवार सुनहरी मूठ पे जिसके लाल बड़ा आँखें शाद की नीलम सी था जिसम सुनहरा सोने सा पर शाद खड़ा तकता रहता पर शाद खड़ा तकता रहता बस्ती को दिन रात सदा पर शाद खड़ा तकता रहता बस्ती को दिन रात सदा रात को ना वो सोता था रात को ना वो सोता था ना दिन को आखें मूनता था रात को ना वो सोता था ना दिन को आखें मूनता था जिसकी सुनते हैं कहानी हम वो जिन्दा नहीं एक मुझस्मा था मुझस्मा मतलब स्टाच्यू मूर्थी एक दिन उड़ते उड़ते आया एक तरफ से एक पंची साथी उसके मिसर गए थे एक अकेला अब जाता था देर हुई क्यों देर हुई थी देर हुई क्यों देर हुई थी पिछडा वो क्यों बिछडा था आओ तुम को बताते हैं आओ तुम को बताते हैं आनंद का किस्स सुनाते हैं आओ तुम को बताते हैं आनंद का किस्स सुनाते हैं असल में काम हुआ ऐसा हीरो को हमारे प्यार हुआ असल में काम हुआ ऐसा हीरो को हमारे प्यार हुआ एक नाजुक नन्ही प्यारी सी सुन्दर सुन्दर सी डाली से पंची को हमारे इश्क हुआ पंची को हमारे इश्क हुआ लव इश्क महबत प्यार हुआ पंची को हमारे इश्क हुआ लव इश्क महबत प्यार हुआ परवाना, पागल, दीवाना और साथ ही पंची लेट हुआ प्यार में सब कुछ चलता है ये कह डाली के पास रुका प्यार में सब कुछ चलता है ये कह डाली के पास रुका पर साथ ही जब सब दूर हुए डाली के सारे आईब खुले इसको ना गाना आता है ना इसको चलना आता है ना उड़ना इसको आता है ना बात ही करना आता है इसको ना गाना आता है ना इसको चलना आता है ना उड़ना इसको आता है ना बात ही करना आता है जब देखो हवा से फ्लर्ट करे जब देखो हवा से फ्लर्ट करे कुछ शर्मो हया भी इसमें नहीं जब देखो हवा से फ्लर्ट करे कुछ शर्मो हया भी इसमें नहीं और जब कहूं के चल तू साथ मेरे और जब कहूं के चल तू साथ मेरे बस कहती है मुझसे नहीं नहीं और जब कहूं के चल तू साथ मेरे बस कहती है मुझसे नहीं नहीं यूं कह पंची ने सांस भरी यूं कह पंची ने सांस भरी उड़कर वो चला फिर मिसर की ओर उड़कर वो चला फिर मिसर की ओर यारों की तरफ और फर्ज की और उड़कर वो चला फिर मिसर की और यारों की तरफ और फर्ज की और वो सारा दिन उड़ता ही रहा वो सारा दिन उड़ता ही रहा ना सुस्ता या ना ही वो रुका वो सारा दिन उड़ता ही रहा ना सुस्ता या ना ही वो रुका जब शाम हुई पहुँचा वो वहाँ था शहजादे का शहर जहाँ देखा उसने खंबा लंबा और बैठ रहा बुद के नीचे और बैठ रहा बुद के नीचे देर हुई अब सुस्ता लूँ कल दूर बहुत ही जाना है पंक है मेरे ठके हुए और मिसर का रस्ता लंबा है यूं बैठ के शाद के कदमों में यूं बैठ के शाद के कदमों में पर जो ही सर पंकों में रखा एक बूंद गिरी टपसे सर पर ये बे मौसम बर साथ है क्या ये बे मौसम बर साथ है क्या सरदी का नहीं ये मौसम क्या बूंदें कैसी बारिश कैसी गर बर्फ गिरे तो बात भी है उठ जाओं चलूं छोडूं ये जगा जाकर बैठूं किसी और जगा ये कहकर वो उड़ने को उठा ये कहकर वो उड़ने को उठा कि कत्रा फिर एक और गिरा उपर देखा बादल ना थे अम बर में चमकते तारे थे बर साथ ये फिर आई कैसे बिन बादल की बारिश कैसे फिर ध्यान से देखा क्या पाया फिर ध्यान से देखा क्या पाया बुद्की आँखों को भरा पाया बुद्की आँखों को भरा पाया शाद के प्यारे चेहरे पर शाद के प्यारे चेहरे पर चांद की बिखरी चांदी थी और गालों पर बहते जो थे आसू मोती से कमना थे पंची को रहम मुस पर आया और उसने पूचा ओ भाया तू कौन है रोता क्यूं है तू कौन है रोता क्यूं है तू शहजादा अचानक घबराया शहजादा अचानक घबराया फोरण बोला सौरी ऐ दोस्त मैंने तुझको ना देखा था वरना गलती न यह करता अपने आसू मैं पी जाता और तुझको मैं सूखा रखता पंची ने कहा कोई बात नहीं लेकिन ये बता क्यूं रोता है पंची ने कहा कोई बात नहीं लेकिन ये बता क्यूं रोता है कुछ देर खड़ा खामोश रहा कुछ देर खड़ा खामोश रहा फिर शहजादा कुछ यूं बोला फिर शहजादा कुछ यूं बोला एक वक्त था जब मैं जिन्दा था एक वक्त था जब मैं जिन्दा था, इनसानी जिस्म मैं रखता था, इनसानी रूप में हसता था, इनसानी रूप में खेलता था, इनसान का दिल भी रखता था, इनसान की आँखें रखता था पर ना ही कभी दिल रोता था और ना ही आखें भीकती थी एक बड़े महल में रहता था और दुख को वहाँ नो एंट्री थी एक बड़े महल में रहता था और दुख को वहाँ नो एंट्री थी दिन को मैं मस्ती करता था रातों को नाच तगाता था एक बड़ा था मेरा बागी चा दीवार से चारों तरफ गिरा दीवार के पार क्या होता है मैंने न किसी से पूछा था मेरे चारों तरफ बाहर ही थी मेरे चारों तरफ बाहर ही थी जो चीज थी प्यारी प्यारी थी मेरे चारों तरफ बाहर ही थी जो चीज थी प्यारी प्यारी थी मेरे दोस्त मुझे खुश कहते थे मेरे दोस्त मुझे खुश कहते थे मेरा नाम था शाद मा शहजादा Or in other words, the happy prince or perhaps the gay prince मेरे दोस्त मुझे खुश कहते थे मेरा नाम था शाद मा शहजादा मस्ती को खुशी मैं समझता रहा और अब जो नहीं मैं जिन्दा बचा किया मुझ को लाके यहां है खड़ा किया मुझ को लाके यहां है खड़ा जहां शहर का हर दुख दिखता है कुछ भी तो नहीं जो छिपता है दिल तो है मेरा सीसे का मगर ये देख के सब कुछ रोता है आनंद ने सोचा हैरत से क्या ये पूरा सोने का नहीं क्या उपर से है सोने का और दिल है इसका सीसे का शाद ने जारी बात रखी शाद ने जारी बात रखी एक दूर मुझे दिखती है गली एक तूटा घर जिसमें है खड़ा और घर में छोटी खिड़की है उसमें एक औरत बैठी है जिसका चहरा रंजीदा है जिसका चहरा रंजीदा है हाथ में उसके सूई है हाथ में उसके सूई है जिससे कुछ बैठ वो सीती है कमरे में छोटा बिस्तर है कमरे में छोटा बिस्तर है जिस पर एक बच्चा लेटा है तबियत उसकी कुछ ठीक नहीं वो बस रोता ही रहता है वो मांगता है एक संगतरा पर घर में नहीं कुछ भी है बचा मा के पास नहीं पैसा मा के पास नहीं पैसा जिससे वो लाए संगतरा मा के पास नहीं पैसा जिससे वो लाए संगतरा मा के पास नहीं पैसा जिससे वो लाए संगतरा पंची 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 प्यारे पंची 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 प्यारे पंची ये देख मेरी तलवार को तू ये देख के इसकी मूट पे है एक महंगा प्यारा लाल बड़ा तू जाकर उसको यह देया दुख उसके सारे दूर करा दुख उसके सारे दूर करा मेरे पैर बंधे हैं खंबे से वरना मैं खुद ही देया था कहा आनंद ने ओ सौरी दोस्त मुझको तो मिसर पहुँचना है मुझको तो मिसर पहुँचना है मेरे यार सभी कब के पहुँचे मेरे यार सभी कब के पहुँचे दिन को वो नहाते दर्या में रात महल में सोते है और याद मुझे भी करते है और याद मुझे भी करते है पंची पंची प्यारे पंची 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 प्यारे पंची एक रात बिता बस मेरे संग बंजा मेरा हरकारा तू देया उसको ये लाल मेरा देख वो बच्चा प्यासा है देख वो बच्चा प्यासा है देख वो औरत रोती है पंची ने कहा नहीं मुझे पसंद ये सब बच्चे ये सब शैतान पंजी ने कहा नहीं मुझे पसंद ये सब बच्चे ये सब शैटान हर दम ये शरारत करते हैं हर किसी को परीशा करते हैं कभी मुझ पर पत्थर फेंकते हैं कभी तितली के पर नोचते हैं पंच्छी ने कहा नहीं मुझे पसंद ये सब बच्चे ये सब शैतान हर दम ये शरारत करते हैं हर किसी को परीशा करते हैं कभी मुझ पर पत्थर फैंकते हैं कभी तितली के पर नोचते हैं शहजादा सुनके उदास हुआ शहजादा सुनके उदास हुआ आँखों से गिरे दो आशु और ये देख के दिल पर असर हुआ कुछ सोचा फिर आनंद कहा शहजादा सुनके उदास हुआ आँखों से गिरे दो और आशु शहजादा सुनके उदास हुआ आँखों से गिरे दो और आशु ये देख के दिल पर असर हुआ के दिल पर असर हुआ कुछ सोचा फिर रानंद बोला सरदी तो यहां पर काफी है सरदी तो यहां पर काफी है पर मैं एक रात रुकूंगा और तेरा काम करूंगा और फिर मैं जाओंगा अपने मिसर की और यह कहके निकाला लाल बड़ा और चला वो तूटे घर की तरफ पहुचा वो बच्चे के घर पर रखाया लाल वो बिस्तर पर फिर वापस आया शाद के पास बोला उससे ठक गया हूं मैं देखो के सवेरा होता है और नीन से आँखें बोजल हैं अब सो जाता हूं पास तेरे कल रात उड़ूंगा मिसर की और अगली शाम जो निकला चांद उड़ने को था तयार आनंद लेकिन शाद ने उससे कहा पंची राज दुलारे पंची पंची राज दुलारे पंची एक रात रुको और मेरे संग वो देखो एक जवान वहां वो देखो एक जवान वहां मेज पिसर रख सोता है चारों ही तरफ कागज हैं पड़े गुर्बत में फसा फनकार है वो लिखता एक ड्रामा आज है वो पर अंटी में पैसा ही नहीं कल रात से बैठा है भूका कल रात से बैठा है भूका गर्मी पाने को आग नहीं और खिड़की में भी काँच नहीं पंची पंची प्यारे पंची तुम मदद करो रुख कर मेरे पंची ने सुनकर उसकी बात कहा उससे सुन ओ मेरे यार मुझको तो मिसर ही जाना है अब सर्दी बढ़ने वाली है यहां पे तो मेरा घर भी नहीं और बर्फ में दाना पानी नहीं अब आज मुझे तू जाने दे फिर आऊंगा जाने दे यूं कह उड़ने को पर खोले यूं कह उड़ने को पर खोले तब शाद के नीले नैम दिखे जिन में गम दुनिया बसता था जिन में सारा जग दिखता था यूं कह उड़ने को पर खोले तब शाद के नीले नैम दिखे जिन में गम दुनिया बसता था जिन में सारा जग दिखता था भूला गम अपना तब पंच्छी और बोला ठीक है मेरे यार तेरी बात समझ में आती है मैं और एक रात को रुकता हूँ ला दे दे मुझको और एक लाल ला दे दे मुझको और एक लाल अच्छा हो ता के जवां का हाल ना प्यारे नहीं अब मेरे पास देने को और एक मुझका लाल देने को और एक मुझका लाल बस दो हैं बचे नीलम मेरे बस दो हैं बचे नीलम मेरे जो कहलाते हैं ना इन मेरे निकाल ले तू इन में से एक जो उनका दुख हो दूर तो एक आनंद ये सुन कर रोने लगा आनंद ये सुन कर रोने लगा नहीं ये तो नहीं मैं कर सकता पंची मेरे प्यारे पंची कर मैं जैसा कहता हूं कर मैं जैसा कहता हूं जो आख न आये किसी के काम जो आख न आये किसी के काम उससे तो देखना भी है हराम जो आख न आये किसी के काम उससे तो देखना भी है हराम पंची ने किया जो उसने कहा फनकार को नीलम दे आया फिर जब आई थी अगली शाम आनंद को शाद ने फिर रोका पंची मेरे प्यारे पंची पंची मेरे प्यारे पंची बस रुख जा एक ही रात को और पंची ने कहा ओ सुन जानी आज मुझे तो जाना है पंची ने कहा ओ सुन जानी आज मुझे तो जाना है जल्दी सर्दी बढ़ जाएगी और बर्फ भी फौरण आएगी फिर ना में यहां रह पाऊंगा और ना ही वहां जा पाऊंगा अब मुझे को तू जाने ही दे अब मुझे को तू जाने ही दे अगली बार जो आऊंगा दो मिस्री जवाहर लाऊंगा लाल गुलाब सहोगा लाल और सागर से नीला नीलम फिर दून मुझे पर सजाऊंगा फिर दोनों तुझ पर सजाऊंगा दोनों आँखों से फिर तुझ को सारी दुनिया दिखलाऊंगा दोनों आँखों से फिर तुझ को सारी दुनिया दिखलाऊंगा पर अब तू मुझे जाने दे पर अब तू मुझे को जाने दे बस आज मुझे तू जाने दे शाद ने फिर इतना ही कहा जाना है तो चला ही जा पर एक नजर तू नीचे देख वो चौक है जिसमें लगा मेला देख वो चौक है जिसमें लगा मेला देख वो चोटी बच्ची को देख वो चोटी बच्ची को जाती थी माचिस बेचने को पर हाथ से सारा माल गिरा नाली में गिर कर बिगड गया अब डर से खड़ी वो रोती है अब डर से खड़ी वो रोती है और बाप है पागल घुसी ला गर रुख सकता है तो रुख जा तू जादेया दूसरा नीलम तू हूं रुकता और एक रात को मैं पर ना कह ऐसा करने को दूजी भी गरना आँख रही दूजी भी गरना आँख रही तू अंधा ही हो जाएगा फिर बस्ती कैसे देखेगा और जिनकी मदद की है तूने उन बस्ती वालों की खुशियां तू कैसे आखिर देखेगा पंची पंची मेरे पंची पंची मेरे पंची करमे जैसा कहता हूं आनंद गया और दे आया आनंद गया और दे आया नीलम जो बचा था बस एक ही फिर वापस आया शाद के पास शाद ने सुन उसकी आवाज उससे कहा अब सो जा तू अब सो जा तू कल दूर बहुत ही जाना है पंच है तेरे ठके हुए और मिसर का रस्ता लंबा है ना प्यारे अब मैं जाऊंगा जीवन तेरे संग बिताऊंगा ना प्यारे अब मैं जाऊंगा जीवन तेरे संग बिताऊंगा यूं कहवो सोया शाद के पास और शाद भी आज दिनों के बाद सोया था बड़ी बेफिक्री से खुशी के साथ आराम के साथ और जब निकला सूरज उजला देखा उसने ये तमाशा नया सुनेहरी शाद के कांधे पर बैठा आनंद चहकता था सुनेहरी शाद के कांधे पर बैठा आनंद चहकता था उसको वो सुनाता था किस्सा दूर देश की चीजों का नील के नीले पानी का फैरो के उंचे पिरामिट का मिसरी बाजार के ताजर का अफरीकी ठिंगने पिग्मी का शाद ने सुनकर ये खिस्सा इतना ही कहा सुन आई मेरे दोस्त शाद ने सुनकर ये किस्सा इतना ही कहा सुन मेरे दोस्त ये सारी कहानी प्यारी है ये सारी कहानी प्यारी है सुनने में अच्छी लगती है ये सारी कहानी प्यारी है सुनने में अच्छी लगती है पर मुझको नहीं ये समझ आता है दुख से एहम क्या कोई चीज गम से बड़ा है भेद कोई है दुख से एहम क्या कोई चीज गम से बड़ा है भेद कोई तू जा और शेहर में देख के आ तू जा और शेहर में देख के आ और मुझको सुना मेरा किस्सा और मुझ को सुना मेरा किस्सा मेरे शहर का मेरे लोगों का ये सुन फुर से आनंद उड़ा सारे ही शहर में वो घूमा सारे ही शहर में वो घूमा आनंद ने देखा अमीरों को आनंद ने देखा गरीबों को गम देखे कुछ सड़कों पर गम देखे कुछ सड़कों पर खुशियां देखी कुछ महलों में खुशियां देखी कुछ महलों में हर जाने पाया एक ही गुण हर जाने पाया एक ही गुण हर शख्स में देखी एक ही धुन काली सड़कें काले चहरे और काले दिल ये सब देख के लोटा वो बोज है सब देख के लोटा वो बोजहिल जो देखा उसने सुनाया सब जो देखा उसने सुनाया सब दिल में जो था वो बताया सब दिल में जो था वो बताया सब हर एक को चाहत पैसे की है सब को जुरूरत पैसे की जो भूका है रोटी मांगे जो नंगा है कपड़ा मांगे कपड़े के लिए पैसा मांगे जो बे घर है वो घर मांगे और घर के लिए पैसा मांगे गरीब है तो पैसा मांगे हर शय के लिए पैसा मांगे अमीर जो है वो भी मांगे पैसा बोए पैसा काटे पैसा मांगे अमीर जो है वो भी मांगे पैसा बोए पैसा काटे पैसा मांगे हर चीज यहाँ पर बिखती है हर चीज की बोली लगती है मजदूर पसीना बेचता है मिस्तरी हुनर को बेचता है मजदूर पसीना बेचता है मिस्तरी हुनर को बेचता है तलवार सिपाही बेचता है उस्ताद इल्म तक बेचता है ताजिर दिल अपना बेचता है ताजिर दिल अपना बेचता है फनकार जिगर को बेचता है फनकार जिगर को बेचता है एक गुंडा डर भी बेचता है एक गुंडा डर भी बेचता है जमीर को हाकिम बेचता है हर चीज यहां पर तुलती है हर चीज का है एक मोल यहां हर चीज का है एक मोल यहां हर एक को चाहत है एक ही हर एक को चाहत है एक ही हर एक को जरूरत पैसे की हर एक को चाहत है एक ही हर एक को जरूरत पैसे की दो पैसा जिसे खुश होता है दो पैसा जिसे खुश होता है जिससे लो रोता रहता है दो पैसा जिसे खुश होता है जिससे लो रोता रहता है गर चाहो तुम खुशाली यहां दे दो सब को तुम पैसा यहां हाँ, हाँ साथी यह मैं जानता हूँ हाँ, साथी यह मैं जानता हूँ और इसी लिए अब कहता हूँ मेरे जिसम पे यह जो सोना है पत्रा यह उतार के उजला पत्रा ये तू देया जिसको जुरूरत है तू देया जिसको जुरूरत है और यू दिन उनके कटने लगे थोड़ा थोड़ा करके सोना थोड़ा थोड़ा करके सोना हर रोज उतारता था आनंद और देया आता था दुखियों को और जू जो पैसा मिलता गया लोगों की खुशियां बढ़ती गईं कोई भूका रहा ना नंगा रहा ना किसी को बेघर सोना पड़ा बस शाद का सोना घटता गया आनंद के सर को छत न मिली धीरे धीरे सारा सोना पहुचा सारा लोगों को शाद बचा बस सीसे का काली और भद्दी रंगत का और सरदी भी बढ़ती ही गई बरफानी हवाएं चलने लगी अंबर से बरफ भी गिरने लगी पानी भी घड़ों में जमने लगा और ठंड का मारा बेचारा आनंद फिरा मारा मारा पर अब न कहीं जा सकता था शाद से इतना प्यार जो था पर अब न कहीं जा सकता था शाद से इतना प्यार जो था एक रोज उसे फिर यकी हुआ एक रोज उसे फिर यकी हुआ के मौतब उसका मुकदर थी एक रोज उसे फिर यकी हुआ के मौतब उसका मुकदर थी थी रात उसकी ये आखरी थी रात उसकी ये आखरी बस सांस बची थी आखरी थी रात उसकी ये आखरी बस सांस बची थी आखरी फिर वक्त आया जब आखरी पिर वक्त आया जब आखरी कही बात शाद से आखरी कही बात शाद से आखरी जाता हूं मैं जानी खुश तू रह, जाता हूं मैं जानी खुश तू रह, बस इतनी मुझे को तू इजाज़त दे, तेरे हाथ को मैं एक बोसा दू. बोसा मतलब किस तेरे हाथ को मैं एक बोसा दूँ मेरी प्रीत का आखरी तुफा दू बस इतनी मुझको इजाज़त दे तेरे हाथ को मैं एक बोसा दूँ मेरी प्रीत का आखरी तुफा दू मैं खुश हूँ के अब तुम जाते हो मैं खुश हूँ कि अब तुम जाते हो कई दिन से तुम मेरे साथ ही थे अब जाओ मिसर की ओर उड़ो और जाके वहां खुशियां पाओ पर बोसा ना मेरे हाथ पे दो पर बोसा ना मेरे हाथ पे दो इस शै की जगा है होटों पर इस शै की जगा है होटों पर तुम से मैं करूँ हूँ प्यार बहुत तुम से मैं करूँ हूँ प्यार बहुत जी भर कर लो प्यार मुझे मैं तुम से करूँ हूँ प्यार बहुत जी भर कर लो प्यार मुझे मैं मिसर की राह नहीं जाता मैं मौत के देश को जाता हूँ मैं मिसर की राह नहीं जाता मैं मौत के देश को जाता हूँ वहीं जा आराम से सूँगा वहीं जा आराम से सूँगा शायद तेरी याद में रूँगा वहीं जा आराम से सूँगा शायद तेरी याद में रूँगा और जे था शाद ने उससे कहा त्यों बोसा तब आनंद लिया त्यों बोसा तब आनंद लिया फिर मुर्दा लाश एक प्रेमी की कदमों में जा दूजे के गिरी फिर मुर्दा लाश एक प्रेमी की कदमों में जा दूजे के गिरी फौरण ही अंदर से बुतके एक तूटने की आवाज हुई फौरण ही अंदर से बुतके एक तूटने की आवाज हुई कोई दूर शहर में बोला तभी है आज की रात बहुत थंडी है आज की रात बहुत थंडी शीशे तो हमेशा तूटते हैं है आज की रात बहुत थंडी शीशे तो हमेशा तूटते हैं पर आज तो सीसा तूटे हैं सुबह को जब सुबह को जब हाकिम गुजरा सुबह को जब हाकिम गुजरा शाद को देख के पास रुका हैरा हुआ जब देखा उसने एक अर्षा बाद शाद का हाल शाद को हो क्या गया है ये कितना गंदा ये दिखता है कितना गंदा ये दिखता है ना लाल न नीलम सब गायब शाद को हो क्या गया है ये कितना गंदा ये दिखता है ना लाल न नीलम सब गायब ना बचा है सोने का पत्रा बचा है सोने का पत्रा बदसूरत सीसा बस है बचा बदसूरत सीसा बस है बचा ना इसमें अब कोई प्यारी चीज ना इसमें अब कोई प्यारी चीज इसको तो यहां से हटवा दो इसको तो यहां से हटवा दो इसके सीसे को गलवा दो इसके सीसे को गलवा दो एक नया मुझस्मा बनवा दो, मेरा ही एक बुत रखवा दो, यह देखो तो गंदी चिडिया, इसको कचरे में फिकवा दो, फिर बुत को जब गलवाया गया, फिर बुत को जब गलवाया गया, एक चीज रही जो ना थी गली, फिर बुत को जब गलवाया गया, एक चीज रही जो ना थी गली, एक दिल था जो सीशे का था, तूटा वो दो टुकडों में था, पर टुकडे ना गलते थे वो, ना गल कर एक वो होते थे, फिर जब ना गला दिल सुबहा तक, आखिर कचरे में फेंका गया, उस कचरे में जिसमें थी पड़ी, एक मरी हुई चिडिया की लाश, उस कचरे में जिसमें थी पड़ी, एक मरी हुई चिडिया की लाश, जब सुबहा को जागा इश्वर, बुलवाया एक फरिष्टे को, जाकर नीचे उस शहर से तुम, ले आओ दो चीजें अनमोल, फिर गया फरिष्टा जब नीचे, वापस लौटा जब रात हुई, वापस लौटा जब रात हुई, आकर बोला, देखो ईश्वर, कोई चीज नहीं अनमोल वहाँ, कोई चीज नहीं अनमोल वहाँ, बस दो ही मिली चीजें मुझको, बस दो ही मिली चीजें मुझको, जो दोनों थी कचरे में पड़ी, जो दोनों थी कचरे में पड़ी, एक तो ये, एक तो ये पंच्छी की लाश, एक तो ये पंची की लाश और दिल के ये टूटे टुकडे और दिल के ये टूटे टुकडे